तो राम राम सभी भाइयों को। तो दोस्तों आज हमारे 359 दिन कंप्लीट हो गए हैं ट्री प्लांटेशन 365 डे चैलेंज के। और आज आए हुए हैं हम शकूरपुर गांव के ही एक पार्क में, जो कि हमारे भाई के घर के सामने ही है पार्क है। आपको पीछे शायद भाई दिखाई दे रहे होंगे, ये हैं हमारे अंशुल भाई, जिन्होंने पूरे साल हमारी मदद की है। हर जगह जब भी हमें ज़रूरत पड़ी भाई हमेशा हमारे साथ खड़े रहे हैं। तो आज भाई का मन था उनके घेर के सामने वाले पार्क में पेड़ लगाने का, तो आज हम यहीं पर आए हुए हैं। और ये आप देख सकते हैं, ये वाला पेड़ आज हमने लगाया है। तो दोस्तों बाकी आपसे भाई बात करेंगे। तो अंशुल भाई। सो गाइस हेलो, होप सब अच्छे होंगे। और जब साल भर पहले भाई ने चालू करा था पेड़ लगाना, तब भी हम साथ थे, बिल्कुल साथ थे। और अभी लास्ट वीक बची है, बीच में हम लोग जाते थे लगाने, पर बाई चांस में वीडियो में नहीं आया, कुछ है, पर ठीक है। लेकिन अब लास्ट वीक में मैंने सोचा कि दोबारा एक वीडियो बनाई जाए और लगाया जाए पेड़। तो मैंने आज भाई को कॉल करा, मैं कहा भाई आ जाओ, आज मेरे सामने वाले पार्क में लगाते हैं पेड़। और हमने अभी पेड़ लगा दिया है, भाई ने दिखाई दिया आपको। तो चलो अब आगे आपको भाई बताएंगे, और ऐसे आप भाई का साथ देते रहिए। थैंक यू। सो दोस्तों आप ऐसी सपोर्ट करते रहें, हम रोज़ पेड़ लगा रहे हैं, हम ऐसे ही पेड़ लगाते रहेंगे अपना, ताकि हमारा आने वाला फ्यूचर अच्छा हो, हरा भरा हो, पोल्यूशन फ्री हो, और इस गर्मी से हमें जल्द से जल्द राहत मिल पाए। सो धन्यवाद, आप ऐसे जुड़े रहें, हम ऐसे पेड़ लगाते रहें। थैंक यू।